ब्लू छोड़ दो। इधर कहीं दर्द है? ब्लू छोड़ दो। कुछ ना कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना। लंबा सांस लो, को छोड़ो बस। छोड़ दो, लंबा सांस लो, लंबा सांस लो, छोड़ो बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए बस। लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए बस। छोड़ो ना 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 ना, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। लंबा सांस लो, छोड़ो। एक बार और लंबा सांस लो, लंबा सांस लो, छोड़ो। दिक्कत नहीं ना? आ जाओ। लंबा सांस लो, लंबा सांस लो, एक बार लंबा सांस लो, लंबा सांस लो, छोड़ो। देखिए इधर क्लाइमेट देखिए, ये वाला कितना बड़ा है, ये वाला कितना छोटा है, दिख रहा? लो छोड़ो, लो लो लो। करना कुछ नहीं आपको, बस लो छोड़ दो। ठीक है, ठीक है ना? छोड़ो, लो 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 छोड़ो, लो छोड़ो। लो दर्द तो नहीं करता ठीक है? दर्द हुआ नहीं? छोड़ो छोड़ो छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो। लो छोड़ो, लो छोड़ो, लो हो गया। लंबा सांस लो, लंबा सांस लो, छोड़ो बस। आया आवाज? आया कि गलत आ रहा था? ऐसी वीडियो में थोड़ी दिखा देते हैं हम कि आवाज आ रहा है बाहर से। यार तो नाक में दिख लीजिए होता है। नाक तो ठीक है, उसका सांस कैसा आता है क्लियर बोलो। छोड़ो छोड़ो, ठीक है। कैरोट लेकर उठना।
पेट का ही समस्या तो है जो इतनी पतली है। लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, लंबा सांस। दर्द रहता, दर्द रहता नहीं, छोड़ो। लंबा सांस लो, छोड़ो। तो ठीक है, करो दिया करो। बहुत आवाज किया पैर में। नहीं तो बोल रहे हैं जरूरी थी ये वाला पुलिस थे ये बोल रहे हैं यहाँ पे तो आवाज मस्त आ रहा है। तो घूमने कभी नहीं आते आप ही नहीं चले तो मेरे के साथ ही क्या बोलेगा। चल के देखो तो। गर्दन सीधा कर गर्दन नीचे रहते हैं दर्द देखे है कमर में? नीचे देखो नहीं आगे देखो मदद करते इतना टच होता था कभी? इतना टच किया हो कभी जीवन में? नहीं नहीं अभी टच हो रहा है ना? अभी तो हो रहा है। अभी दर्द हो रहा है? नहीं अभी नहीं हो रहा है। कितना परसेंट है? थोड़ा हल्का है लेकिन थोड़ा कहाँ कहाँ है? रुक जा, इधर बैठो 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 बैठो, उधर उधर फेस करके। क्लियर हो जाएगा तो फिर इसमें काम करना पड़ेगा। छोड़ो ले छोड़ो ले छोड़ो ले छोड़ो, लंबा सांस लो। बस रुक जा रुक जा रुक जा। 8 रुक जा, ऐसे पकड़ो, पकड़ के रखो। हाँ मेरे हाथ पर रखना, हाथ को। हाँ बस एल्बो क्लोज करो, थोड़ा एल्बो क्लोज करो ऐसे। हाँ बस थोड़ा चल के देखो अब। लग रहा है? हाँ ठीक है। कितना दिन से दर्द था? 1 साल से। 1 साल से। यहाँ के बारे में कौन बताया अभी आपको? अच्छा ठीक है। पहले से ठीक। कहाँ से हैं आप? मधुपुर से। मधुपुर। मधुपुर कहाँ पड़ता है? देवघर में। देवघर। चलिए धन्यवाद। आपके जैसा जिनको प्रॉब्लम होता है उनको क्या बोलोगे? बोले यहाँ आने के लिए। अच्छा ठीक है, धन्यवाद। थैंक यू।